मैथ्स चैप्टर 4 डिटरमिनेंट्स पार्ट नंबर 6 सॉल्यूशन ऑफ सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस। यू ऑल नो व्हाट इज सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस। यू ऑल स्टडीड इन क्लास 9th एंड 10th। a1x + b1y + c1 a1x + b1y इज इक्वल टू c1 a2x + b2y इज इक्वल टू c2। सो दीज आर सिस्टम्स okay of pair of linear equations, systems of pairs of linear equations. There are two linear equations in two variables, that's why you can say there are two systems, x and y, right? And there is a pair of equations, so systems of pair of linear equations. Okay, now if you simplify these two equations separately, right? And if you subtract these two equations if you find the values of x and y, you will understand that you can write the values of x and y in determinant form. So x is nothing but the determinant of c1 b1 c2 b2 and y, sorry, upon the determinant of a1 b1 a2 b2 and y is determinant of a1 c1 a2 c2 upon the determinant of a1 b1 a2 b2. So that is how you can express the solutions of system of linear equation. The denominator in the values of x and y is the determinant of the coefficients. Determinant of the coefficients. What do you mean by coefficients? Coefficients is a1, b1, and a2, b2. These are the coefficients of x and y respectively. So the denominator in the values of x and y is nothing but the determinant of the coefficients. Right? That is one thing you should No, the numerators of x and y, first let me underline this, the denominator in the values of x and y is the determinant of the coefficients. The numerators of x and y are the determinants obtained by replacing the coefficients of x and y respectively by the constant terms. So in the numerator, what has happened? In the numerator of x, the coefficients of x, the coefficients of the values of x in the original equation a1 a2 has been replaced by the constant terms, and we have got c1 c2. And in the value of y, the coefficients of y, that is b1 b2, are replaced, and in the place of b1 b2 we have written c1 c2. Right? So that is the pattern. Now how do we solve using determinants the system of equation where there are three variables? System of equation involving three variables. So for solving system of equations involving three variables, there will be three equations in terms of x, y, and z. a1x plus b1y plus c1z is equal to d1, a2x plus b2y plus c2z is equal to d2, and a3x plus b3y plus c3z is equal to d3. So we have considered d as the determinant of a1 b1 c1 a2 b2 c2 a3 b3 c3. If you multiply both the sides by x, what happens? Here in the place of d you will get xd, but here x will not multiply with every element, it will multiply with either one of the row or one of the column. Multiply c2 by y, column 2 by y, and column 3 by z, and adding to c1, c1 gives c1 plus y c2 plus z c3. Okay, now if you simplify this, if you solve this, if you apply this
you can say elementary transformation, elementary column transformations, what you get is a1x plus b1y plus c1z in the place of first element a1x, a2x plus b2y plus c2z in the place of second element a2. And similarly, if you put the values of a1x plus b1y plus c1z and so on, you get d1, d2 and d3, right? So this is a new determinant, the value of the original determinant, which has been made equal to d1, which has been given the name d1. Okay, now what they are doing is they are writing, see, what is d1? D1 is nothing but x times d. So basically x is d1 upon d, x is d1 upon d, where d1, d is not 0. And similarly, we can find that y is d2 upon d. See, x is d1 upon d, y is d2 upon d, and z is d3 upon d, right? So d2 and d3 are these. In the place of in d2, in the place of b1, b2, b3, they have put d1, d2, d3. That is the constant. In the place of d3, in d3, in the place of c1, c2, c3, they have put d2, d1, d2, d3. In d1, if you notice, in the place of a1, a2, a3, they have put d1, d2, d3. Right? So key points are very much similar to those of part A. Right? In the same way, we can solve a system of n linear equations in n unknowns. Below, we state general theorem for general case, and the theorem is known as Cramer's rule. Cramer's rule is named after a Swiss mathematician, Gabriel Cramer. So Cramer's rule, what is Cramer's rule? To solve by determinants, a system of n linear equations in n unknown given by a11x1, a12x2 up to a1n xn is equal to bn. Okay, so we have n linear equations and there are n unknowns. Okay, unknowns can be 2, 3, 4, there are n unknowns. Okay, so let the determinant be this, and let dj be the determinant obtained from d after replacing the jth column by b1, b2 and up to bn. B1, b2 is what? It is the constant. It is the constant, like we replaced by d1, d2, d3, like that. Then x1 is equal to d1 upon d, x2 is equal to d2 upon d, xn is equal to dn upon d, where d is not equal to 0. In the above theorem, b1 is equal to b2 is equal to if b1 is equal to b2 is equal to b3 up to bn is equal to 0, then di is equal to 0. And if d is not equal to 0, then the system has only trivial solution, which is 0, x1, x2, x3, xn, all will become 0. Cramer's rule does not apply if d is equal to 0. D is equal to 0 is if the discriminant of your original, the determinant of your original coefficients, if that becomes 0, if this whole thing becomes 0, then Cramer's rule cannot apply, because in Cramer's rule, you have to divide d1 by d, d2 by d, d3 by d to find x, y and z and so on respectively. In case of a system of three equations in three unknowns, so we have x is equal to d1 by d, and remember, what is d1? D1 is the determinant where a1, a2, a3 are replaced by the constant terms d1, d2, d3. Y is equal to d2 by d. What is d2? D2 is basically a determinant where the value of b1, b2, b3 is replaced by the constant terms d1, d2, d3, and z is equal to d3 by 3, d, where d3 is the determinant of the same determinant with the column of c1, c2, c3 replaced by d1, d2, d3, right?
Here, if d is equal to 0, then the system has no solution. So this determinant of the original equation should not be 0. If d is equal to 0 and di is equal to 0 for all I, then the system has either infinite number of solution or no solution. If b1 is equal to b2 is equal to b3 is equal to 0, then the system of equations is called system of homogeneous linear equations. If d is not equal to 0, the system has only trivial solution, that is x, y, z is equal to 0, and if d is 0, then the system has infinite number of solutions. That is in fifth case only. Okay, we'll see with examples, so don't worry about that. What is actually d1, d2, d3? Consistent equations. We are mostly concerned with consistent equations. A system of equation is said to be consistent if its solution exists. If its solution exists. Inconsistent solution. A system of equation is said to be inconsistent if its solution does not exist. And that happens when the d determinant of the original equation becomes 0. Okay, so let's start with the questions. Let's see what kind of questions we have today. For what values of k the system of linear equation, so there are three variables, there are three equations, has a unique solution. Okay, now for the given system of equation to have unique solution, d must not be 0. Okay, d must not be 0, right? So what is d? So first find out what is a1 b1 c1 a2 b2 c2. So first equation is x plus y plus z is equal to 2, right? So what is a1? 1, coefficient of x. A2, 1, coefficient of y is also 1. And sorry, that is B1. I'm sorry about that. That is B1. And C1, that is 1. And what about D1? We don't want D1, right? But still we'll write D1. D1 is equal to, okay, now see, if you see the standard form of linear equation, D1 is written on the right hand side only. Okay, no need to bring it to the left hand side. So whatever the values of the constant is, it becomes D1, D2, D3 in all the three equations. So D1 is here on the right hand side, 2. So that's equation number 1. Equation number 1. If you think about equation number 2, it is 2x plus y minus z is equal to 3. So a1 is equal to 2, b1 is equal to 1, c1 is equal to minus 1, and a2, see, I'm making mistakes, a2, b2, c2, and d2, yeah, because it's a second equation. So d2 is 3. Third equation is 3x plus 2y plus kz is equal to 4, equation number 3. Okay, so a3 is 3, b3 is 2, c3 is k, and d3 is 4. Okay, so we have got all the values of a, all the coefficients and constants, a1 b1 c1 a2 b2 c2 a3 b3 c3 and d1 d2 d3, of course. Okay, now what do you mean by the determinant? Determinant is nothing but a1 b1 c1 A2, determinant of these coefficients, B2, C2, A3, B3, C3. We'll put the values in check. A1 is 1, 1, 1, okay. Then 2, 1, minus 1,
and we have got 3 2 k 3 2 k. Okay, so how are we going to solve this? See, you can directly find the determinant. No need to do row or column transformation or anything like that. No need to waste the time, because there is no mention of, you know, doing some transformation and then solving by making one or more elements of any row or column zero, and you know, there's no need of doing all that. So you can directly do that. One, expanding along the first row, one bracket, one into k is k, minus 2 into minus 1 is minus 2. So this is correct. Then minus 1 bracket 2k minus minus 3. Then plus 1 bracket 2 2s are 4 minus 3. Correct? So this will become k plus 2, k plus 2. And then this will be minus 1 bracket 2k plus 3, then plus 1 bracket 4 minus 3 is 1, right? So k plus 2 minus 2k minus 3 plus 1. K minus 2k is minus k. K minus 2k is minus k. 2. Achha, this should not be 0, okay? This is determinant. Okay. I'll write it in the end. Let's see. Minus k. 2 minus 3. 2 minus 3 is minus 1, plus 1 is 0. Minus k plus 0 is equal to d. So d is equal to minus k, basically. D is equal to minus k. Now, for unique solution, D should not be 0. Therefore, minus K should not be 0. Therefore, K should not be 0. So, means K can have any real value. K can have any real value other than 0. K can have any real value other than 0 for the given system of linear equation to have a unique solution. So that is my answer. K ki koi bhi value ho sakti hai, 0 ko chhod ke. Kyunki agar k 0 hua, to hamare equation ke hisab se kya ho jayega? Pura ye jo tumhara determinant hai na d, wo 0 ho jayega. Agar determinant d 0 ho jayega, to socho, to main x y और z की कोई वैल्यू नहीं मिलेगी ही नहीं, क्योंकि x क्या है, x है d1 by d. अगर d ही 0 हो गया तो d1 की वैल्यू डाल के भी क्या फायदा है? कुछ नहीं फायदा, ठीक है? तो बेसिकली k की वैल्यू 0 नहीं होनी चाहिए. एनी रियल नंबर एक्सेप्ट 0 इज ओके. लेट्स चेक द आंसर. ये क्या हो गया? जस्ट Yes, so k cannot be 0. Let's check. तो ये लोगों ने फिर से वही ये operations करके इसको solve किया है. They have got k should not be 0. Correct answer है. चलो. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? Using Cramer's rule, solve the following linear equations. चलो, इसको पहले standard form के हिसाब से लिखते हैं. 3x minus 2y is equal to 5. And x minus 3y is equal to minus 3. ठीक है, तो a1 क्या है? a1 3 है, b1 minus 2 है, c1 5 है, a2 1 है, b2 minus 3 है, और c2 minus 3. ठीक है, a1 b1 c1 a2 b2 c2 हमें मिल गया है. ओके, अभी क्रेमर्स रूल यूज कर रहे हैं टू सॉल्व द फॉलोइंग लीनियर इक्वेशंस.
अगर तुम इसको ध्यान से देखो, क्रेमर्स रूल को यहाँ पे बताया, क्रेमर्स रूल ये वाला, क्रेमर्स रूल में बेसिकली हमें वी हैव टू अप्लाई दिस। इसको मैं तुम्हें एक्सपांड करके बताता हूँ डायरेक्टली एक्स और वाई कैसे हम लोग निकाल सकते हैं ये, ठीक है। सो एक्स निकालने के लिए ऑलवेज रिमेम्बर, एक्स निकालने के लिए यू हैव टू रिमेम्बर द फॉर्मूला डी वन बाई डी। अब डी वन क्या है? डी वन एक डिटर्मिनेंट है जिसमें हमें ए वन की जगह पे, ए वन ए टू की जगह पे सी वन सी टू डालना है, ठीक है। ए वन ए टू की जगह पे सी वन सी टू डालना है। सो बेसिकली ये तुम्हारा डिटर्मिनेंट इसका ऐसा होना चाहिए, ठीक है। ए वन ए टू, सॉरी ए वन बी वन, ए वन बी वन, ए टू बी टू, राइट। एक बार चेक करते हैं, अगर लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल रहा, टू वेरिएबल टू वेरिएबल टू वेरिएबल, हाँ यस, ए वन बी वन ए ए टू बी टू, करेक्ट। सो ये तुम्हारा डिटरमिनेंट है। अभी यहां पे जो ए वन ए टू वाला जो रो है ये पूरा, इसको हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, वी हैव टू रिप्लेस दिस, ठीक है। तो इसको कैसे रिप्लेस करेंगे? इसको रिप्लेस करके सी वन सी टू की वैल्यू डालेंगे तो हमें हमें डी वन मिल जाएगा। सी वन सी टू की वैल्यू क्या है? 5 है और -3 है। क्या है? 5 और -3। बी वन बी टू की वैल्यू क्या है? -2 है। बी वन बी टू की वैल्यू -2 1 -3, ठीक है। ए वन ए टू हो गया, बी वन बी टू हो गया, ओके। अपॉन डी क्या है? डिस्क्रिमिनेंट ए वन बी वन ए टू बी टू, ए वन बी वन मतलब 3 -2, ए टू बी टू 1 -3। अगर इसको सॉल्व करोगे तो तुम्हें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। चलो लेट्स सॉल्व दिस। 5 इंटू -3 -15, माइनस -2 इंटू -3 इज +6, द होल अपॉन -9 -2, ठीक है। सो -15, इसको डायरेक्टली लिखता हूं मैं, -15 -6 इज -21, और ये हो जाएगा -9 +2, -9 +2 हो जाएगा -7। तो ये हो जाएगा x की वैल्यू आ जाएगी 3। अब हमें ढूंढना है y। सो y इज नथिंग बट डी टू बाई डी। डी टू क्या है? डी टू इज द सेम डिटर्मिनेंट विथ बी वन बी टू रिप्लेस्ड बाई सी वन सी टू। सो आई एम गोइंग टू राइट ए वन ए टू दैट इज 3 1, लेकिन बी वन बी टू की जगह पे आई एम गोइंग टू राइट 5 -3, और नीचे वही रहेगा। नीचे क्या आएगा? डी। डी की वैल्यू हमें पता है क्या है? -7। तो उसको फिर से लिखने की जरूरत नहीं है। 3 इंटू -3 -9 -5 -3 -9 -9 -5 अपॉन -7 दैट इज -14 बाय -7 विच इज 2। क्रेमर्स रूल हो गया, क्रेमर्स रूल। एक्स की वैल्यू 3, वाई की वैल्यू 2। लेट्स चेक। अच्छा, पहले तो वो लोग ने वो डिटर्मिनेंट निकाल लिया, ये ज्यादा क्लेवर है एक्चुअली। पहले ही डिटर्मिनेंट निकाल लो जो -7 आएगा, मतलब इसके सॉल्यूशन एग्जिस्ट करते हैं, इनकंसिस्टेंट नहीं है ये, कंसिस्टेंट है। फिर आगे बढ़ो, 3 एंड 2, करेक्ट, वही आया था हमको भी, 3 एंड 2। चलो वेरीफाई वेदर द सिस्टम ऑफ इक्वेशंस इज कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट। ये आप लोग ट्राई कर सकते हो। इसमें बेसिकली यू हैव टू फाइंड डी, एंड वॉट इज डी? डी इज ए वन बी वन सी वन ए टू बी टू सी टू, जिसको आता है प्लीज स्टार्ट कर दो, ए थ्री बी थ्री सी थ्री,
ठीक है, ये डी ढूंढना है। अगर डी की वैल्यू 0 नहीं है तो ये कंसिस्टेंट है, नहीं तो ये इनकंसिस्टेंट है। सो बेसिकली ए वन ए टू ए थ्री की वैल्यू मैं तुम्हें बता देता हूँ। ए वन बी वन सी वन की वैल्यू 3 -1 -2, 3 -1 -2, ये है ए वन बी वन सी वन। उसके बाद देखो एक्स है ही नहीं यहाँ पे, एक्स है ही नहीं, तो एक्स की जगह 0 डाल दो। वाई का कोएफिशिएंट क्या है? 2। जेड का क्या है? -1। ठीक है, यहाँ पे जेड है ही नहीं, ठीक है, तो एक्स की वैल्यू, एक्स का कोएफिशिएंट है 3, मतलब ए 3 है 3, फिर है -5 और फिर है 0। सो व्हाट इज दिस? दिस इज बेसिकली द वैल्यू ऑफ डी, डिस्क्रिमिनेंट। अब ये डिस्क्रिमिनेंट 0 है या नहीं वो तुम्हें चेक करना है, ठीक है? तो ये आप लोग खुद कर सकते हो ट्राई। तो रो ट्रांसफॉर्मेशन से करना है, डायरेक्ट करना है, तुम्हारी मर्जी, ठीक है? वीडियो पॉज करो, प्लीज ट्राई करो। डन, लेट्स गो अहेड एंड चेक। 0 है, 0 है, इसका मतलब है। अच्छा, फिर वो लोग ने डी वन भी निकाला है, डी वन, और डी वन 0 नहीं है। फॉर आई इज इक्वल टू 1, डी वन 0 नहीं है। अच्छा, डी डी वन या डी आई भी 0 होता तो क्या होता, उसका मैं कंडीशन तुम्हें बताता हूँ। बट फॉर नाउ तुम्हें ये करना है कि डी निकालना है, डी तो 0 आया, और डी आई या डी वन निकालना है, तो वो 0 नहीं आया, तो इसका मतलब है द सिस्टम ऑफ इक्वेशन हैज नो सोल्यूशन एंड इट इज इनकंसिस्टेंट। ठीक है, इतना ही किया है। बट हमने क्या सीखा था? हमने जो रूल सीखे थे वो मैं बता देता हूँ तुमको एक बार। देखो, इफ डी इज इक्वल टू 0 बट डी आई इज नॉट 0 फॉर सम आई, फॉर सम आई, ठीक है, देन द सिस्टम हैज नो सोल्यूशन, जो अभी हमने देखा। अच्छा, अगर डी 0 है और डी आई भी 0 है फॉर ऑल आई, देन द सिस्टम हैज ईदर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन और नो सोल्यूशन, करेक्ट। अच्छा, बी वन बी टू बी थ्री तीनों 0 है, मतलब ये होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन है, और इस केस में डी अगर 0 नहीं है तो सिस्टम के पास सिर्फ ट्रिवियल सोल्यूशन है, मतलब एक्स वाई जेड तीनों 0 है, और अगर डी 0 है तो उसके पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन है। ये सारे कंडीशन तुम्हें याद रखने पड़ेंगे। हमने अभी जो पढ़ा दैट वॉज द फर्स्ट कंडीशन, डी 0 था लेकिन डी आई 0 नहीं था, नो सोल्यूशन, ठीक है? इसलिए मैं उस पर वापस गया, क्योंकि मैं तुम्हें बता दूं कि ये है, ये प्रॉपर्टी है, ऐसा है ऐसा है, लेकिन जब तक उसको हम लोग अप्लाई नहीं करेंगे तो मुझे भी समझाना इजीली नहीं हो, तुम्हारे लिए इजी नहीं, मेरे लिए इजी नहीं होगा तुम्हें समझाना, और तुम्हारे लिए भी समझना इजी नहीं होगा। अब देखो इसमें क्या करना है, इसमें सॉल्व करना है इसको। मैं डायरेक्टली वैल्यूज लिखता हूँ। ए वन वन है, बी वन वन है, सी वन वन है और डी वन वन है, ठीक है, ये सब काम आने वाली वैल्यूज है। ए टू टू है, बी टू टू है, सी टू टू है और डी टू भी 2 है, करेक्ट। ये वैल्यूज मैं यहाँ से कोएफिशिएंट और कॉन्स्टेंट्स की ले रहा हूँ। अच्छा, ए थ्री 3 है, बी 3 भी 3 है, सी 3 भी 3 है, लेकिन डी 3 4 है, ठीक है? तो ये सारी वैल्यूज है हमारे पास, और बोला है सॉल्व। अब हमें पता है कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स की वैल्यू होगी डी वन बाई डी, वाई की वैल्यू क्या होगी डी टू बाई डी, डी वन डी टू कैसे निकालना है ये भी हमें पता है, जेड की वैल्यू क्या होगी डी थ्री बाई डी। अच्छा, ये ठीक है। सबसे पहले हमें क्या ढूंढना चाहिए, जो हमने सीखा है, हमें पहले डी निकालना चाहिए। सो डी क्या हो जाएगा, डी विल बी ए वन ए टू ए थ्री बी वन, यार गलत लिख लिया, देखो एक्चुअली होता है ए वन बी वन सी वन, ए टू बी टू सी टू एंड ए थ्री बी थ्री सी थ्री, ये होता है तुम्हारा डी। दिस इज वॉट डी इज, ठीक है? अब देखो, ये डी है डिस्क्रिमिनेंट। इसकी वैल्यू अगर 0 नहीं है तो हम आगे बात कर सकते हैं, इसकी वैल्यू 0 है तो फिर आगे प्रॉब्लम हो सकता है, मैं इसलिए दूसरे कंडीशन देखने पड़ेंगे। सो लेट्स पुट द वैल्यूज में, वन वन वन,
2 2 2 3 3 3. कैसे करेंगे? पहले हम लोग करेंगे रो थ्री पे ऑपरेशन, रो थ्री माइनस रो टू, सही है ना? एंड रो टू पे भी तो ऑपरेशन कर सकते हैं, रो टू पे ऑपरेशन करेंगे, क्या करेंगे, रो टू माइनस रो वन, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा, वन वन वन, फिर से ये हो जाएगा वन वन वन, फिर से ये हो जाएगा वन वन वन। तुम्हारा प्रॉपर्टीज क्या बोलता है, कोई भी दो रोज और दो कॉलम अगर सेम है तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो ये डिटर्मिनेंट तो जीरो है, ठीक है, ये डिटर्मिनेंट जीरो है, तो इसका मतलब क्या हो सकता है, हमारी जो कंडीशंस है, व्हाट डू आर कंडीशंस से, कि अगर डी जीरो है और डी आई जीरो नहीं है तो सिस्टम के पास नो सोल्यूशन है। लेकिन अगर डी जीरो और डी आई भी जीरो है फॉर ऑल आई, देन तो मतलब हमें डी वन डी टू डी थ्री निकाल के देखना पड़ेगा कि उनमें से सारे जीरो है या कोई एक जीरो नहीं है या कैसा है, ठीक है? अगर डी आई जीरो नहीं है तो नो सोल्यूशन होगा, एटलीस्ट एक डी आई भी जीरो नहीं होगा तो भी, लेकिन अगर सारे डी आई जीरो रहे तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन होंगे। अच्छा, बी वन बी टू बी थ्री जीरो है क्या, नहीं है, तो वो फिफ्थ, मतलब बी वन बी टू बी थ्री अगर जीरो है, वो वाली कंडीशन हमें अभी सोचने की जरूरत नहीं है। सो नेक्स्ट स्टेप इज इन दिस टू फाइंड कहाँ गया भाई, हाँ ये रहा। नेक्स्ट स्टेप इज टू फाइंड डी वन डी टू डी थ्री। अब मैंने तुम्हें बताया था डी वन क्या है, वॉट इज डी वन, डी वन में जो ए वन ए टू ए थ्री है ना, उसकी जगह पे हम लोग कॉन्स्टेंट टर्म, मतलब डी वन डी टू डी थ्री डाल देंगे, दैट इज वन टू फोर, वन टू थ्री, वन टू थ्री, करेक्ट? अब मुझे बताओ क्या करेंगे। अब देखो, अगर मैं रो टू पे ये करता हूँ, एक रो टू पे मैं ऑपरेशन करता हूँ कि रो टू माइनस रो वन, तो रो टू भी वन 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 बन जाएगी। अगर कोई भी दो रोज एग्जैक्टली सेम है तो इसका मतलब क्या है कि वो उसका डिटर्मिनेंट जीरो हो जाएगा, ठीक है? तो डी वन जीरो होना ही है, डी वन जीरो होना ही है, ठीक है? अगर मेरे रूल्स सही है जो मुझे याद है अभी तक, तो डी वन जीरो होना ही है, ठीक है? डी टू क्या होगा, डी टू में बेसिकली जो सेकेंड कॉलम है, सेकेंड कॉलम में जो बी वन बी टू बी थ्री है, उसको मैं हटा के वन टू फोर डालूंगा, ठीक है? सो वन टू थ्री, वन टू फोर, वन टू थ्री, इसका भी वैल्यू जीरो आया, ठीक है? अगर ये सेम चीज मैं डी थ्री में करता हूं तो वो भी जीरो आएगा, मतलब डी वन डी टू डी थ्री तीनों जीरो आएंगे, 100% आना ही है, ठीक है? तो मतलब इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन है। अब ये मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा है, डेफिनेटली है, मुझे तो लग रहा है ऐसा। हम लोग चेक करते हैं आंसर क्या, ठीक है? देखो डी वन जीरो है, डी टू डी थ्री भी जीरो है, सो सिस्टम हैज इधर इनफाइनाइटली इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशंस और नो सोल्यूशन। आई डोंट थिंक अकॉर्डिंग टू दैट, अकॉर्डिंग टू द रूल विच हैज बीन गिवन टू अस, अगर डी जीरो है और डी वन डी टू डी थ्री तीनों में से एक भी जीरो नहीं है तो नो सोल्यूशन होता है। लेकिन अगर डी वन डी टू डी थ्री तीनों जीरो है तो इनफाइनाइट सोल्यूशंस होते हैं। एक बार चेक कर लेते हैं। सो मुझे लगता है इनफाइनाइट सोल्यूशन है। हाँ नहीं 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 सही बात है, इधर वो उसने बोला है, क्लियर किया है कि इधर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन होगा और नो सोल्यूशन, करेक्ट है, ठीक है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ये बहुत काम आ रहा है, ये कंडीशन याद रखनी पड़ेगी तुम्हें, लास्ट वाली सबसे ट्रिकी है, होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन में। अगर डी जीरो नहीं है तो एक्स वाई जेड जीरो होगा, ट्रिवियल सोल्यूशन, और अगर डी जीरो है तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन। ये याद रखना ना, की पॉइंट, बहुत जरूरी है, इससे ही मोस्ट ऑफ द केसेस सॉल्व हो रहे हैं। ये क्या किया आगे,
लेट जेड इज इक्वल टू के। अच्छा आगे सॉल्व किया है वो लोगों ने, लेट जेड, लेट सी क्या किया है देखते हैं, तो ही समझ में आएगा ना क्या किया है। लेट जेड इज इक्वल टू के, तो फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगा वन प्लस एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू वन माइनस के, और अगर इक्वेशन थ्री देखें तो थ्री एक्स प्लस थ्री वाई इज इक्वल टू फोर माइनस थ्री के। अब अगर डिटर्मिनेंट ढूंढे तो वो जीरो होएगा, और डी वन ढूंढेंगे तो माइनस हो माइनस वन होगा सॉल्व करने के बाद। अब देयरफॉर द सिस्टम ऑफ इक्वेशन गिवन गिवन बाय वन एंड थ्री हैज नो सोल्यूशन, हेंस वन डैश एंड थ्री डैश है वो हैज नो सोल्यूशन, हेंस द गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन हैज नो सोल्यूशन। सो बेसिकली ये जो स्टेप है आगे वाला, ये तुम्हें करना पड़ेगा जब तुम्हारा डी वन डी टू डी थ्री जीरो होता है, डी बी जीरो होता है, तो तुम्हें दो ऑप्शन मिलते हैं कि इधर द इक्वेशन हैज इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस और इट हैज नो सॉल्यूशन। तो ये दोनों में से करेक्ट क्या है वो वेरीफाई करने के लिए दे हैव ट्रांसफॉर्म्ड इक्वेशन वन एंड इक्वेशन थ्री बाय सब्स्टिट्यूटिंग जेड इज इक्वल टू के लाइक दिस, एंड दीज टू इक्वेशन अगेन दे हैव सॉल्व्ड, दे हैव फाउंड डी विच वॉज अबाउट टू कम जीरो, ऑफकोर्स वी नो दैट डी वन जो जीरो नहीं आया, डी वन जीरो नहीं आया, इसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि ये वन डैश और थ्री डैश का कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता, नो सोल्यूशन, एंड हेंस द गिवन सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन हैज नो सोल्यूशन। तो ये फाइनली वो लोग ने एक्सप्लेन किया है, विच इज गुड टू नो। ठीक है, ये क्या है, यूजिंग क्रेमर्स रूल सॉल्व द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ इक्वेशन। मुझे कुछ इसमें अजीब नहीं लग रहा है, सो आई थिंक यू कैन ट्राई दिस, यू कैन पॉज द वीडियो एंड सॉल्व इट ऑल टुगेदर। ठीक है, अब भी ट्राई करो ये वीडियो पॉज करके, तो फटाफट हमारा ये पार्ट खत्म हो जाएगा। कुछ इंटरेस्टिंग या कुछ चैलेंजिंग क्वेश्चन हम ले सकते हैं इस पार्ट में, राइट? प्लीज पॉज द वीडियो एंड सॉल्व इट। डन, लेट्स चेक द आंसर। तो यहाँ पे क्या था, पहले इक्वेशंस लिख दिए, एक्स की वैल्यू निकाली, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, सिंप्लीफाई किया। अरे इजी है, सिर्फ सॉल्व करना था, इसमें कुछ भी था नहीं। ठीक है, गुड, एक्स माइनस वन, वाई टू एंड जेड वन, प्लीज चेक कर लो अपना आंसर। फिर से वैसा ही एक इक्वेशन है सॉल्व करना है, इसमें लीनियर इक्वेशन इन थ्री वेरिएबल है, सिस्टम ऑफ इक्वेशंस है। प्लीज वीडियो पॉज करो, सॉल्व करो, सो दैट वी कैन गो अहेड ऑन द नेक्स्ट टॉपिक। तुमसे इसलिए सॉल्व करा रहा हूँ बिकॉज तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस इन थ्री वेरिएबल्स को सॉल्व करने के लिए, यूजिंग क्रेमर्स रूल विच मेक्स इट सो ईजी। डिटर्मिनेंट्स कितना ईजी बना देता है इसको। चलो चेक करते हैं आंसर, पहले डिटर्मिनेंट निकाला, जो जीरो है तो क्रेमर रूल अप्लाई नहीं होगा। अच्छा, डी वन डी टू डी थ्री सब जीरो आता है, मतलब इधर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन है और नो सोल्यूशन। फिर से वो लोग ने जेड को के लेके ट्राई किया तो डी जीरो नहीं आया, और डी वन और डी टी की डी टू की कुछ वैल्यू आई, उनको आगे सॉल्व करके दे गॉट द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई इन टर्म्स ऑफ के, और फिर इसको LHS में वो लोग ने सब्स्टिट्यूट किया K के टर्म्स में, फिर K की वैल्यू सिंप्लीफाई हो जाती है, बेसिकली इसको सब सॉल्व हो जाता है और LHS 16 आता है, विच इज़ इक्वल टू RHS, मतलब LHS इज इक्वल टू RHS, इक्वेशन 3 सेटिस्फाई हुआ, तो जो X और Y की वैल्यू डाली थी ये K के टर्म्स में उन्होंने लिख दी। सो दे गिव द सोल्यूशन फॉर ऑल K, हेंस द गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन हैज़ इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन। यहाँ पे के की कोई भी वैल्यू डालो तुम्हें एक्स और वाई की वैल्यू मिलेगी, मतलब हमारे गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस की इनफाइनाइट सॉल्यूशन, राइट? सो अच्छा मेथड था ये। ठीक है, डी जीरो आने के बाद क्या करना है उसके ऊपर ज्यादा इसमें फोकस किया गया। अगर डी जीरो आता है तुम्हारा तो डी वन डी टू डी थ्री ढूंढना है, अगर वो भी जीरो आता है तो मतलब दो ऑप्शन है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन और नो सॉल्यूशन। फिर जेड को के लेके इक्वेशन वन और टू या फिर कोई भी दो इक्वेशन के टर्म्स में वैल्यूज लिखनी है, फिर डिटर्मिनेंट फिर से ढूंढना है, डी वन डी टू ढूंढना है, अगर वो जीरो नहीं है तो सॉल्व करना है, के टर्म्स में एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, और किसी एक इक्वेशन को, जैसे तुमने यहाँ पे इक्वेशन वन और टू को सॉल्व किया था तो इक्वेशन थ्री में तुमने एक्स और वाई की वैल्यू डालनी चाहिए और जेड की, और सॉल्व करना चाहिए और देखना चाहिए LHS RHS इक्वल आ रहा है कि नहीं। अगर इक्वल आता है तो मतलब के की वैल्यू सही है,
सो दोज एक्स की और वाई की वैल्यू के के टर्म्स में सही है, सो दोज वैल्यूज आर बेसिकली गिव द इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस फॉर द गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस। ओके ये क्या है, ये क्या है, सॉल्व द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ होमोजीनियस इक्वेशन। ये तो पहले ही होमोजीनियस बोल दिया है यार, बट यहाँ पे b1 b2 b3 तो 1 और 4 है, तो होमोजीनियस बोला क्यों है। अच्छा d1 d2 d3 0 है, शायद इसके लिए होमोजीनियस बोला है, d1 d2 d3 होमोजीनियस है। तो यहाँ पे ऊपर क्यों ऐसे b1 b2 b3 लिखा था, आई एम वंडरिंग व्हाट इज दिस मैन, b1 b2 b3 क्यों लिखा उन्होंने। अच्छा b1 b2 b3 इज बेसिकली दिस b1 b2 b3। हमारी भी गलती हो सकती है, देखो जब ये कांस्टेंट टर्म्स जीरो होते हैं तभी उसको होमोजीनियस सॉल्यूशन बोलते हैं, और जब होमोजीनियस होता है सॉल्यूशन और डिस्क्रिमिनेंट सॉरी डिटरमिनेंट जीरो नहीं होता तो एक्स वाई जेड जीरो हो जाएंगे, ट्रिवियल सॉल्यूशन, ओनली ट्रिवियल सॉल्यूशन, और अगर डी जीरो है तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। चलो चेक करते हैं, सॉल्व द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ होमोजीनियस सॉल्यूशन। a1 1, b1 1, c1 -2, a2 2, b2 1, c2 -3, a3 5, b3 4, c3 -9। करेक्ट है ना। हमें क्या ढूंढना है, डी ढूंढना है सबसे पहले, डी डिस्क्रिमिनेंट विच इज a1 b1 c1, a2 b2 c2, a3 b3 c2। वन वन माइनस टू, टू वन माइनस थ्री, फाइव फोर माइनस नाइन। Let's solve this. You think there is any easy way to solve this? अगर नहीं है, आई थिंक विल डायरेक्टली सॉल्व दिस, डायरेक्टली सॉल्व दिस। वन ब्रैकेट -9 -12 -1 ब्रैकेट -18 -15। -2 ब्रैकेट 8 -5। -9 + 12 -9 + 12 is 3। -18 + 15 is -3। Hey, why am I written -2 over here? इसको हटा देते हैं। So this is अच्छा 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 ये -9 + 12 3 था, 3 × 1 3 हो गया, करेक्ट। ये -1 × अंदर क्या था, -3। हाँ ये -2 सही है। -2 × 8 -5 दैट इज 3। सो 3 ये हो जाएगा +3, ये हो जाएगा 3 × 2 = 6 दैट इज -6। ओहो डिटर्मिनेंट जीरो आया है, डिटर्मिनेंट जीरो आया है,
डिटरमिनेंट जीरो आता है होमोजेनियस इक्वेशन में तो इसका मीनिंग क्या होता है? यहां पे हमने डिस्कस किया था, डिटरमिनेंट जीरो आता है तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होता है होमोजेनियस इक्वेशन में। होमोजेनियस इक्वेशन में अगर डिटरमिनेंट जीरो आता है तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होते हैं। करेक्ट है। अच्छा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन के बाद जेड की वैल्यू के डालनी है, इक्वेशन वन को वन डैश और टू को टू डैश बनाना है, के की वैल्यू डाल के जेड की जगह पे फिर से डिटरमिनेंट निकालना है। अब डिटरमिनेंट जीरो नहीं आता है, फिर डी वन की वैल्यू निकालनी है, डी टू की वैल्यू निकालनी है के के टर्म्स में, और फिर क्रेमर्स रूल से एक्स और वाई की वैल्यू के टर्म्स में निकालनी है, और फिर एक्स और वाई और जेड की वैल्यू को इक्वेशन थ्री में डाल के एल एच एस और आर एच एस की इक्वालिटी को चेक करना है। सो अगर इक्वल है तो मतलब ये हमारा एक्स वाई और जेड का सोल्यूशन है, के इनफाइनाइट सोल्यूशन, के की जगह कोई भी वैल्यू हो सकती है, ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाएंगे। ठीक है, सो दैट्स इट, ये पार्ट इतना ही था। इसकी जो एक्सरसाइज है मैं तुम्हारे साथ शेयर करता हूँ, एंड आई होप यू अंडरस्टूड ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है सॉल्विंग द सिस्टम ऑफ इक्वेशंस यूजिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स, राइट? इट वाज इजी, सिंपल। ठीक है, बेसिक हम लोग अच्छे से कर लेंगे, फिर डिफिकल्ट वाले क्वेश्चन तुम फेस करोगे। ऑलराइट, सो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।